रेगिस्तान जैसी गर्मी थी। एक नन्हा खरगोश प्यास से बेहोश होकर गिर पड़ा। चारों ओर धूल उड़ रही थी, पानी का नामो निशान नहीं था। तभी आसमान से उड़ती हुई एक मैना उतरी। उसने खरगोश की हालत देखी और व्याकुल हो उठी। मदद के इरादे से वह पास के गांव तक उड़ गई और वहां से अपनी चोंच में एक गीला कपड़ा खींच लाई। उसने कपड़े को निचोड़कर रेत पर टपकाया, जिससे थोड़ी नमी बन गई। तभी कुदरत ने जैसे उसकी दुआ सुन ली। आसमान में काले बादल छा गए और जोरदार बारिश शुरू हो गई। झील पानी से भर उठी। खरगोश ने आंखें खोलीं, मीठा पानी पिया और मैना की ओर कृतज्ञता से देखा, मानो कह रहा हो, तुमने मुझे नया जीवन दिया।